दोस्तों सैमसंग ने लॉन्च कर दिया है अपना गैलेक्सी फोल्डेबल फोन। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कितना प्राइस रखा है सैमसंग ने अपने फोल्डेबल फोन का और क्या क्या फीचर्स दिए गए हैं इस फोन में। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल मौर्य जी टेक्निकल में। मैं हूं अमित कुमार। दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन भी आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों एक टाइम था जब हम रिसीवर वाले फोन टेलीफोन यूज किया करते थे। उसके बाद नोकिया का सैमसंग का कीपैड फोन आया। फिर उसके बाद नेक्स्ट जनरेशन का स्मार्टफोन आया। दोस्तों अब ड्रॉप नॉच और नॉच स्क्रीन चल रहा है, लोग उसको यूज कर रहे हैं। लेकिन अब इससे भी अपग्रेड आ चुका है, नए जनरेशन का फोन आ चुका है। सैमसंग गैलेक्सी ने लॉन्च किया है अपना गैलेक्सी फोल्डेबल फोन। दोस्तों ये जो फोल्ड करने वाला फोन है, इसको आप इस तरह फोल्ड कर सकते हो। जैसे आप ये दो फोन देख सकते हो, यहाँ पे आप इसको ऐसे ओपन कर सकते हो, फिर उसके बाद इस तरह इसको फोल्ड कर सकते हो। दोस्तों इस फोन में डुअल स्क्रीन दिया गया है। जैसे एक स्क्रीन यहाँ पे रहेगा, आप इस तरह यूज कर सकते हो। फिर उसके बाद आप इस तरह ऐसे ओपन करके भी यूज कर सकते हो। जब आप इसको ओपन करोगे टैबलेट की तरह बड़ा सा फोन हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो फोन है ये यूएस में लॉन्च कर दिया गया है। इसमें काफी सारे अच्छे फीचर्स भी दिए गए हैं। अगर इसके फीचर्स की बात करें तो इसमें मिलेगा 4.6 इंचेस का फुल एचडी स्क्रीन और एमओएलईडी के साथ में। और दोस्तों जो पहला स्क्रीन है ये 4.6 इंच का रहेगा, और उसके बाद जो फोल्ड करने के बाद स्क्रीन रहेगी वो रहेगी 7.3 इंच का स्क्रीन, और काफी बड़ा स्क्रीन रहेगा। और इसमें जो कैमरा है ये ट्रिपल कैमरा रियर में दिया गया है, और फ्रंट में भी ट्रिपल ही कैमरा आपको मिलेगा। और जो इसमें मेमोरी की अगर हम बात करें तो इसमें हमें मिलेगा 12 GB का रैम और 512 GB इंटरनल मेमोरी। तो ये दोस्तों काफी ज्यादा रैम दिया गया है इस फोन में। और उसके बाद इसमें जो बैटरी है 4380 mAh की लिथियम बैटरी दी गई है। और दोस्तों ये जो फोन है ये यूएस में लॉन्च कर दिया गया है। और अगर इसके प्राइस की बात करें तो इसकी प्राइस जो रखी गई है काफी कॉस्टली फोन है। $2000 का लॉन्च किया गया है। अगर इंडियन करेंसी में बात करें तो 1,40,000 रुपए का ये फोन है। ये सबके बजट का फोन तो नहीं है, लेकिन फोल्डेबल फोन होने की वजह से ये काफी महंगा फोन है। और दोस्तों इसके थोड़े अभी फैक्ट भी हैं, अभी इस फोन में कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं। जैसे ही लोगों ने इस फोन को यूज करना स्टार्ट किया तो दोस्तों 1,40,000 का फोन होने के नाते ये फोन काफी कॉस्टली था, कम लोगों ने इसको लिया। और एक टाइप से आप बोल सकते हो कि बीटा टेस्टिंग किया लोगों ने। और हुआ क्या कि इसका जो स्क्रीन है वो फोल्ड करने पे इस तरह ऐसे फोल्ड करने पे 2 दिन में ही ब्लिंक करने लगा। जो यूजर थे उन्होंने इसको 2 दिन यूज किया, इसकी स्क्रीन में ब्लिंक आने लगी, इस तरह से व्हाइट होके ब्लिंक आने लगा। तो जब कंपनी के पास ये फोन पहुंचा तो वहां पे प्रॉब्लम ये था कि कंपनी ने साफ साफ बोला था कि इसके स्क्रीन प्रोटेक्टर को हटाना नहीं है। लेकिन यूजर ने क्या किया था कि जब आप नए फोन खरीदते हो तो उसपे एक स्क्रीन प्रोटेक्टर का लेयर होता है। यूजर ने उस स्क्रीन प्रोटेक्टर के लेयर को निकाल दिया था। इसी वजह से स्क्रीन जो था वो ब्लिंक करने लगा था। तो दोस्तों इतना महंगा फोन होने की वजह से अगर ये फोन इस तरह ब्लिंक करता है तो कंपनी की तरफ से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है। और दोस्तों कंपनी ने साफ साफ बोला था कि हमने इसको 20 लाख बार रोबोट के द्वारा टेस्ट भी किया है, ओपन करके क्लोज करके इस तरह फोल्ड करके, लेकिन कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है। लेकिन यूजर ने जब इसको यूज किया तो ये फैक्ट आ गए, ये प्रॉब्लम आ गया। अब दोस्तों हो सकता है कि आने वाले टाइम में सैमसंग इसको और अपग्रेड करे और अच्छा सा बनाए, क्योंकि अभी एक टाइप से आप समझ सकते हो कि ये एक फोल्डेबल फोन तो है, लेकिन ये छुई मुई टाइप का फोन है कि अगर आप इसको गिर जाता है या फिर पानी में गिर जाता है, फर्श पे गिर जाता है, तो डैमेज होने के चांसेस इसमें ज्यादा है। तो इस वजह से अभी ये फोन कॉस्टली होने के नाते भी अभी काफी यूज करने के लायक तो नहीं है। अभी इसमें और अपग्रेड होने की जरूरत है। तो आने वाले टाइम में सैमसंग इसको और अपग्रेड करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके हमें जरूर बताएं कि आने वाले जनरेशन में इस तरह का फोन सक्सेस होगा या नहीं होगा, क्या आप यूज करना पसंद करोगे या नहीं करोगे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।